हेलो नमस्कार दोस्तों, हम आपको आज खांसी का बहुत महत्वपूर्ण नुस्खा बताने जा रहे हैं जो आयुर्वेद के रूप में आप घर में बना के यूज कर सकते हैं। जैसे आप अंग्रेजी या दवाइयाँ खा के आप थक गए हैं, इस समय जो वायरल खांसी, गेहूं की कटाई, धूल मिट्टी, इन वजह से गले में खरांश की वजह से ये सब कंडीशन है, तो थोड़ा सा ये अब देख के करना है। और आपको अदरक और शहद दोनों को छोटा चम्मच मात्रा में मिला के, अदरक का रस और शहद दोनों को छोटी चम्मच की मात्रा में मिला के शाम को सोने से पहले लें। उसके बाद पानी नहीं पीना है। आपकी खांसी तुरंत आपको राहत मिलेगी, आराम मिल जाएगा।